بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن, کہ وہ شخص جس کے سینے میں قرآن کا کچھ حصہ بھی نہیں ہے, اس کی مثال کس طرح ہے؟ کل بیت الخرب, جیسے کہ ایک ویران گھر. جس طرح کوئی ویران گھر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے برکتوں سے خالی ہوتا ہے, لہذا وہ سینہ وہ دل جس میں قرآن کا کچھ حصہ بھی محفوظ نہیں ہے, اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ویران گھر کی طرح مثال کے طور پہ پیش کیا. آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ ہمارے سینوں میں قرآن مجید کا کتنا حصہ جو ہے وہ محفوظ ہے. اگر کمی ہے تو اس کمی کو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم پورا کریں, اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ آپ کو میں نے بتایا کہ دو سے زائد کے لیے عربی زبان میں ہم جمع استعمال کریں گے. اب اپنے تدریسی طریقے کے مطابق ہم پہلے اردو سے اس کے ایگزامپلز لیتے ہیں, جس سے آپ بخوبی واقف ہیں. آپ کے سامنے کچھ اقسام میں بورڈ پر لکھتا ہوں اور ان کی جمع میں آپ سے پوچھوں گا, اور یقیناً آپ مجھے بتائیں گے. کتاب, اردو میں اس کی جمع ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ کتابیں یا کتابوں, ٹھیک, یا کتب. کتابوں, کتابیں یا پھر کتب. نبی, اس کی ہم جمع کیا استعمال کرتے ہیں؟ انبیاء کرتے ہیں یا پھر نبیوں, وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا. تو یہ دو اسماء کی ایگزامپلس میں آپ کو صرف دوں گا. ان دو اسماء کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ دو جمع میں نے آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھی ہیں. ایک بالکل سادہ سی عام سی جمع ہے, کتاب کی کتابوں یا کتابیں, جبکہ نبی کی نبیوں ہی استعمال ہوگی, نبی نہیں استعمال ہوگی اس میں. اور ایک دوسری جمع جو ہے وہ ہے کتب یا انبیاء. جمع کی یہ دو اقسام آپ کے سامنے آئی ہیں, ان پہ تھوڑا سا اگر آپ غور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو پہلی قسم کی جمع میں نے آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھی ہے, اس میں آپ کو واحد اسم کتاب یہاں تک بالکل اپنی اصل حالت میں ملے گا, چاہے وہ کتابوں میں ہو چاہے وہ کتابیں میں ہو. نبی, نون, با اور یا, یہ تینوں حروف آپ کو نبیوں میں بالکل اپنی اصل حالت میں ملیں گے. اس واحد اسم کے بعد کچھ نہ کچھ ایڈ ہوا ہے, ایڈیشن ہوئی ہے, یا تو واؤ اور نون ہننا ہم نے ایڈ کیا یا پھر یا اور نون ہننا ایڈ کیا. جبکہ یہ دوسری جمع آپ کے سامنے آئی ہے, اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں واحد اسم جو کا تو موجود نہیں ہے, یعنی کتاب پورا کا پورا لفظ اس میں آپ کو نہیں ملے گا. الف غائب ہو گیا. انبیاء میں نون, با, یا, وہ تین حروف تو شامل ہیں لیکن ایڈیشن ہو گئی ہے. شروع میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ الف لگا ہے اور اینڈ پر حمزہ کا استعمال ہوا ہے. انگریزی میں بھی ہم اسی طرح بالکل کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بعض اوقات کچھ الفاظ کی جمع ہم کچھ حروف کے ایڈیشن کے ساتھ کرتے ہیں.
बुक की जमा हम बनाते हैं बुक्स, बेंच की जमा हम बनाते हैं बेंचेस, एडिशन हुई एस की या ई एस की। इसी तरह अगर मैं आपसे पूछूं कि ही की जमा क्या होती है, तो उसकी जमा होती है दे। अब ये भी जमा है, ये भी जमा। इन दो जमा में आप देख रहे हैं कि वो जो आपका सिंगुलर वर्ड था वो एज इट इज मौजूद था, एंड पर आपने कुछ ऐड किया, किसी में एस किया, किसी में ई एस किया, और फिर जमा के और मुख्तलिफ कवायद हैं वो आप पढ़ते आए हैं। जबकि ही की जमा जो है वो बिल्कुल बरक्स है, मुख्तलिफ है, वो दे इस्तेमाल हुई है। तो अरबी जुबान में हम जमा की डिवीजन भी बिल्कुल इसी तरह करेंगे। अगर उर्दू के हवाले से बात आपको क्लियर हो गई है तो ध्यान रखिएगा कि जमा अरबी जुबान में हमें दो तरह की मिलेगी। एक वो जमा होगी जिसके शुरू में वाहिद इस्म आपको जू का तू मिलेगा, सही सालिम मिलेगा, लिहाजा उस जमा को हम जमा सालिम कहेंगे। जबकि दूसरी जमा की किस्म वो होगी जिसमें आपको वाहिद इस्म जू का तू नहीं मिलेगा बल्कि जमा बनते हुए टूट जाएगा, जैसे कि किताब से कुतुब, नबी से अंबिया, इस तरह हिस से देर। इसमें वाहिद इस्म जू का तू मौजूद नहीं है, टूट गया, लिहाजा इस जमा को हम अरबी जुबान में जमा मुकस्सर कहेंगे। अब एक बात आपने जो नोट की है कि ये जो जमा सालिम है उर्दू में भी आपने देखा कि बाकायदा एक कायदे के तहत बन रही है। किताब से आपने किताबों बनाया या किताबें बनाया, मेज से आप मेज़ों बना सकते हैं, मेज़ें बना सकते हैं, पंखे से आप पंखों बना सकते हैं। तो तमाम अल्फाज में आप वाहिद इस्म के आखिर में कुछ ना कुछ ऐड कर रहे हैं। एक बाकायदा कायदा है जो हमने इससे अखज़ किया कि वाहिद इस्म के आखिर में आप वाओ और नून हुन्ना या और नून हुन्ना का इजाफा कर दें, जबकि जमा मुकस्सर जो है इसका बनाने का कोई कायदा नहीं है। इसे हमें अहले ज़ुबान से ही सुनना पड़ेगा कि किस इस्म की जमा मुकस्सर जो है वो किस तरीके से बनाता है। तो पहले हम जमा सालिम जो कि बाकायदा एक कायदे के तहत बनती है उस कायदे को सीखते हैं और फिर उसके बाद हम जमा मुकस्सर की तरफ आएंगे। अरबी जुबान में जमा सालिम बनाने का तरीका क्या है, जमा सालिम बनाने का कायदा क्या है? अरबी जुबान में जमा सालिम मुजक्कर और मोनस दोनों में अलग अलग तरीके से बनती है। आपको याद होगा हमने मुसन्ना जब पढ़ा था तो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि अरबी जुबान में मुसन्ना बनाने का कायदा मुजक्कर मोनस दोनों में एक है, लेकिन एराब के एतबार से मुख्तलिफ था। अरबी जुबान में जमा सालिम बनाने का कायदा जिन्स के एतबार से भी मुख्तलिफ होगा और फिर एराब के एतबार से मुख्तलिफ होगा। तो पहले जमा सालिम बनाने का तरीका हम मुजक्कर में देखेंगे। तो जमा सालिम मुजक्कर बनाने का तरीका, फिर जमा सालिम मुजक्कर बनाने का तरीका हालत रफा में और है, हालत नसब और जर में और है। तो हम पहले जमा सालिम मुजक्कर बनाने का तरीका हालत रफा में सीखते हैं। हालत रफा में जमा मुजक्कर सालिम बनाने का तरीका दो स्टेप्स पर मुश्तमिल है। मेरे पास अरबी जुबान में एक वर्ड है मुस्लिमुन, मैं इसे जमा सालिम बनाना चाहता हूं। दो स्टेप्स मैं अप्लाई करूंगा। स्टेप नंबर वन, आप मुतलका वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ को जो कि मीम है उस पर आप पेश लगा देंगे। और स्टेप नंबर दो, साकिन वाओ और जबर वाली नून का इजाफा करते हैं। मुतलका वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ पर पेश लगाकर साकिन वाओ और नून जबर ना का इजाफा कर दें, जिससे इस्म के आखिर में आपको ऊना की आवाज सुनाई देगी। इसको अप्लाई करते हैं। आखिरी हर्फ हमारे पास था मीम,
इस पे मैंने पेश थी, और दूसरा स्टेप जो है साकिन वाओ और नून जबर ना, तो लफ्ज़ बन गया हमारा मुस्लिमूना, मुस्लिमून से मुस्लिमूना। इसका अपोजिट वर्ड जो है हमारे पास काफिरुन, इससे हम बनाएंगे आखिरी हर्फ है हमारे पास रा, रा पे मैं पेश दूंगा और साकिन वाओ और नून जबर ना का इजाफा कर दूंगा काफिरुना। मुनाफिकुन से मुनाफिकुना, फाजिरुन से फाजिरुना, फासिकुन से मुमिनुन से सालेहुन से। एक बात ध्यान में बस आपने रखनी है कि ये जो जमा सालिम हम बनाने लगे हैं ये आम तौर पर सिफात की बनती है। शायद आपको कोई ऐसा एक आधा लफ्ज मिल जाए कि जो हो जात ही लेकिन उसकी जमा सालिम आप बना दें। ठीक, ये था हमारा कायदा जमा सालिम मुज़क्कर बनाने का हालत रफा में। अब हम देखते हैं जमा सालिम मुज़क्कर बनाने का तरीका हालत नसब और जर में क्या है। तो पहली बात नोट कर लें कि जमा सालिम मुज़क्कर बनाने का तरीका हालत नसब और जर में एक ही है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मुसन्ना बनाने का तरीका हालत नसब और जर में एक ही था। तो जमा सालिम मुज़क्कर बनाने का तरीका हालत नसब और जर में, मुस्लिमून वर्ड हमने लिया था हालत रफा में, उससे हमने मुस्लिमूना बना दिया हालत रफा में जमा सालिम। अब हम बना रहे हैं हालत नसब और जर में, लिहाजा मुस्लिमून की हालत नसब क्या होगी? मुस्लिमन। और हालत जर क्या होगी? मुस्लिमिन। चूंकि इन दोनों इराबी हालतों में कायदा एक ही है इसलिए मैं दोनों को साथ लिखूंगा, और कायदा यह है कि आप मुतलका वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ को, जो कि मैंने कल भी वाज़े किया था कि वो मीम है, अलिफ नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अलिफ तो सिर्फ दो जबर के साथ इस्तेमाल होता है, इस्म का असल आखिरी हर्फ जो है वो मीम है। तो ये भी दो स्टेप्स पर मुश्तमिल होगा, आप मुतलका वाहिद इस्म के आखिरी हर्फ पर जेर लगा दें और साकिन या के साथ जबर वाली नून का इजाफा कर दें। आवाज कौन सी आती है अभी इसको हम सोचते हैं, आखिरी हर्फ हमारा था मीम, उसको हमने जेर दी और या साकिन और नून जबर ना का इजाफा कर दिया, लफ्ज बन गया आपका मुस्लिमीना। तो मुस्लिमन से मुस्लिमीना, मुस्लिमिन से मुस्लिमीना, काफिरन से काफिरीना, काफिरिन से काफिरीना, सालेहन से सालेहिन से मुनाफिकन से मुनाफिकिन से और मुनाफिकुन से मुनाफिकुना। माशाल्लाह, बस इतनी सी बात थी। ये जमा साले मुज़क्कर बनाने का कायदा अल्हम्दुलिल्लाह हमें समझ में आ गया। हालत रफा में हमने सीख लिया, हालत नसब और जर में सीख लिया। तो आवाज़ आपको हालत नसब और जर में कौन सी आई है? ईना की आवाज़ सुनाई दी है। लिहाजा इस बात को फिर अपने जहन में ताज़ा कर लीजिए, हमने पढ़ा था इराब के हवाले से कि जेर जबर पेश इराब नहीं है, इसलिए कि अगर आपने जेर को जर की अलामत मान लिया और जबर को आपने नसब की अलामत मान लिया, तो जब आपके सामने ये इस्म आएगा मुस्लिमीना, तो आप इस्म के आखिर में जबर की अलामत देखकर फौरी तौर पे कह देंगे कि ये हालत नसब है। अगरचे ये हालत नसब भी है लेकिन आप देख रहे हैं कि साथ साथ ये हालत जर भी है, दोनों हालतें हैं। तो इसलिए मैंने जो कल आपको बात की थी कि किसी भी इस्म का आप इराब पहचानना चाहते हैं तो सबसे पहले उस इस्म की कैटेगरी को पहचाने कि वो इस्म की किस कैटेगरी से ताल्लुक रखता है। अगर तो वाहिद इस्म है तो वाहिद का इराब हम किस तरीके से जाहिर करते हैं? वो हम जाहिर करते हैं हरकात से। वाहिद इस्म का इराब हम हरकात से जाहिर करते हैं, किताबुन दो पेश के साथ हालत रफा में, किताबन दो जबर और एक अलिफ के साथ हालत नसब में, किताबिन दो जेर के साथ हालत जर में। जबकि मुसन्ना का इराब हम साउंड्स के साथ जाहिर करेंगे, हालत रफा में आनी की साउंड के साथ और हालत नसब और जर में आनी की साउंड के साथ। और जमा सालिम मुज़क्कर का इराब
हम साउंड से जाहिर करेंगे, हालत रफा में ऊना की साउंड के साथ और हालत नसब और जर में ईना की साउंड के साथ। तो एक मुस्लिमीना लफ्ज आपने देखा, एक लफ्ज आपको कुरान मजीद में पढ़ते हुए मिलेगा मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना मुस्लिमैनी। तो ये मुस्लिमैनी कौन सा वर्ड है? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे थे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ जब वो बैतुल्लाह की दीवारें खड़ी कर रहे थे, रब्बना वज अलना मुस्लिमैनी लका। हाँ जी, ये साउंड देखिए, आप साउंड पहचाने मुस्लिमैनी, साउंड आपको नजर आएगी ऊपर से नीचे आती हुई, मुस्लिमैनी ऊपर से आ रही, मुस्लिमैनी ठीक। जबकि ये साउंड जो है आपको मुस्लिमीना, ये नीचे से ऊपर जा रही है। आईनी ईना, ये साउंड्स जो है असल हैसियत रखती हैं, असल अहमियत इनकी है, साउंड से आपने धोखा नहीं खाना देने की। तो आप इस पे आप अरब की फसाहत और बलाहत का अंदाज़ा कीजिए कि हरकात तो बहुत बात की बात है, जब ये लफ्ज़ वैसे लिखा जाता होगा तो उसे मुस्लिमैनी या मुस्लिमीना ही पढ़ते होंगे कॉन्टेक्स्ट के अतबार से, कि बात अगर दो की हो रही है पीछे तो मुस्लिमैनी है, और अगर दो से जायद की बात हो रही है तो मुस्लिमीना है। क्लियर हो गया जी? नहीं, मुस्लिमैनी और मुस्लिमीना का फ़र्क, मुस्लिमैनी आपकी हालत नसब या जर है मुसन्ना की, जबकि मुस्लिमीना आपकी हालत नसब या जर है जमा सालिम मुजक्कर की। मुसन्ना में मैंने इसलिए जिन्स का तायुन नहीं किया क्योंकि मुजक्कर और मुअन्नस दोनों में मुसन्ना बनाने का कायदा एक ही है। ये थी हमारी जमा सालिम मुजक्कर बनाने का तरीका, अब हम जमा सालिम मुअन्नस बनाने का तरीका सीखते हैं। जमा सालिम मुअन्नस बनाने का तरीका हालत रफा और हालत नसब और जर में मुख्तलिफ है। ठीक, पहले हम हालत रफा में इसको देखते हैं। वो अस्मा जिनके आखिर में गोलता आती है, ये हम कायदा उन अस्मा का सीख रहे हैं। ठीक, वो अस्मा, वो मुअन्नस अस्मा, बल्कि क्योंकि हम जमा सालिम मुअन्नस बना रहे हैं तो वो मुअन्नस अस्मा जिनके आखिर में गोलता आती है उनके लिए कायदा होगा। कायदा ये है कि उन अस्मा के आखिर से गोलता को आप हटा दें, गोलता हटा दें, यानी हम इसको इस तरीके से बयान कर सकते हैं कि दो स्टेप्स यहां भी हम रख लेते हैं। पहला स्टेप होगा गोलता हटा दें, हालत रफा में बना रहे हैं, गोलता हटाकर अलिफ लंबी ता और उस पर दो पेश लगा दें। गोलता हटाई आपने इसम के आखिर से, हटाने के बाद अलिफ लंबी ता और उस पर दो पेश लगा दें तो ये हालत रफा में आपका जमा मुअन्नस सालिम बन जाएगा। एग्जांपल मैं आपके सामने रखता हूं, जन्नतुन, ये हालत रफा है आपकी, आप जमा सालिम मुअन्नस बनाना चाह रहे हैं, गोलता आपने हटाई, अलिफ लंबी ता और उस पर दो पेश लगा दिए, लफ्ज आपका बन गया जन्नातुन, जन्नतुन से जन्नातुन। अब एग्जांपल मैंने आपको देखे दी थी कि जमा सालिम आम तौर पर सिफात की बनेगी, लेकिन पहली एग्जांपल जो मैंने यहाँ आपको दी है वो सिफत की नहीं दी, तो ये हमारे लिए वो जो गुंजाइश है वो आम तौर पर उस लफ्ज़ से निकलती है, वो यहाँ पूरी होगी। वरना आप देखेंगे कि मुस्लिमतुन, इससे मैं जमा सालिम बनाना चाहता हूँ तो गोलता में हटाऊंगा, और अलिफ और लंबी ता और उस पर दो पेश लगा दूंगा, मुस्लिमातो।
आबिदातुन आबिदातुन काफिरातुन काफिरातुन सालिहातुन सालिहातुन मुमिनातुन मुमिनातुन फासिकातुन फासिकातुन। तो ये तमाम सिफात हैं जिनकी एग्जांपल मैंने आपको दी, और चूंकि जमा साले मोनस में आपको अक्सर एग्जांपल्स मिलेंगी जो कि असमाए ज़ात की होंगी, इसलिए मैंने पहले एग्जांपल जो आपके सामने इस्म ज़ात की ही रख दी थी। तो जमा साले मोनस बनाने का तरीका हालत रफ़म में हमने सीख लिया कि मुतलका वाहिद इस्म की गोलता हटाकर आप हालत रफ़ा में अलिफ़ और लंबी ता पर दो पेश लगा दें, जिससे इस्म के आखिर में आपको साउंड कौन सी आ रही है, आतुन की आवाज़ सुनाई दे रही है। तो यहाँ भी जमा साले मोनस में भी साउंड से है उससे आप इराब पहचानेंगे, जहन मिल्की का यहाँ भी आपने हरकत से इराब पहचानने की कोशिश नहीं करनी, इसलिए कि अब हम जब जमा साले मोनस हालत नसब और जर में बनाने लगे हैं तो वहाँ ये बात आपको ज़्यादा समझ में आएगी। अब हम देखते हैं जमा साले मोनस बनाने का तरीका हालत नसब और जर में। जमा साले मोनस बनाने का तरीका हालत नसब और जर में एक है। मुस्लिमातुन वर्ड को मैं हालत नसब में जब लेके जाऊंगा तो वो बन जाएगा मुस्लिमातन, और हालत जर में लेके जाऊंगा तो मुस्लिमातिन। इन दोनों से एक ही कायदे के तहत बनेगी, और कायदा यह है कि मुतलका वाहिद इस्म की गोलता हटा दे, स्टेप नंबर वन वही है, और स्टेप नंबर टू में थोड़ा सा फर्क है कि अलिफ और लंबी ता और उस पर जो आपने हरकत देनी है वो अब दो पेश की बजाय दो जेर लगा दें। तो मुस्लिमा तन से क्या बन जाएगा, ये आखिरी हर्फ आपका मीम है, गोलता हटाई आपने और उसके बाद अलिफ लंबी ता और दो जेर मुस्लिमातिन, और हालत जर में भी इसी तरह। तो अब देख लें वही जो बात मैंने आपसे कही थी कि जेर जबर पेश इराब नहीं, ये मुस्लिमातिन दो जेर हालत नसब में भी आ रहे हैं। असल चीज जो है इस्म का इराब पहचाने के लिए उस इस्म की कैटेगरी है। वाहिद इस्म अगरचे हरकात से उसका इराब आप पहचान सकते हैं, एग्जांपल आपके सामने आई थी मुस्लिमातुन मुस्लिमातन मुस्लिमातिन, वो वाहिद इस्म था, उसमें आपने हालत नसब दो जबर के साथ और हालत जर दो जेर के साथ देखी। लेकिन ये जो मुस्लिमातुन जमा साले मोनस हालत रफा में और हालत नसब में क्या मुस्लिमातिन, और हालत जर में भी मुस्लिमातिन। काफिरातन से क्या बनेगा, काफिरातिन काफिरातिन से काफिरातिन, मुमिनातन से मुमिनातिन और मुमिनातिन से मुमिनातिन, सालिहातन से सालिहातिन से फासिकातुन से फासिकातुन और फासिकातिन से फासिका तिन और फासिका तन से फासिका तिन। तो हालत रफा में आपको आतुन की साउंड सुनाई देगी जमा साले मोनस की, और हालत नसब और जर में आतिन की साउंड सुनाई देगी आपको जमा सालिम मोनस की। तो ये था हमारा जमा सालिम बनाने का तरीका मुजक्कर में मोनस में, और फिर हर जिन्स के एतबार से यानी मुजक्कर और मोनस दोनों में, हालत रफा में भी और हालत नसब और हालत जर में भी। ठीक, अब हम एक चार्ट छोटा सा प्रैक्टिस करते हैं। रफा नसब और फिर जर, जब हम मुकस्सर के बाद बारे में बाद में इंशाल्लाह ताला इस चार्ट की बात करूंगा ताकि कुछ आपकी प्रैक्टिस हो जाए, फिर इंशाल्लाह ताला जब हम मुकस्सर से बात करेंगे, क्योंकि इसका बनाने का कोई बाकायदा कायदा नहीं है तो वो हमें मुताले से ही हमारे इल्म में आएगा इंशाल्लाह ताला। फिर इस्म का आदत हमने पढ़ लिया, इस्म वाहिद होता है, मुसन्ना होता है, जमा होता है, और फिर जिन्स के अतबार से भी हम देख चुके कि मुजक्कर वाहिद होगा, मुजक्कर मुसन्ना होगा, मुजक्कर जमा होगा। इसी तरह आप मोनस में भी वाहिद मुसन्ना और जमा को पढ़ चुके हैं।
एक ब्लैंक चार्ट आपके जहन में होना चाहिए। आप देखेंगे ऊपर आपकी इराबी हालतें लिखी हुई, हालत रफा, नसब और जर, जबकि आपका जो राइट मोस्ट कॉलम है वो आपका जिन्स को मेंशन करेगा, मुजक्कर और मोनस, और फिर उसके साथ जो है वो आप वाहिद मुसन्ना जमा, वाहिद मुसन्ना जमा। अब इसमें हम एक इस्म, सिफत का इस्म जो है वो ही रखेंगे और उसको पूरे इस चार्ट में से फिर आएंगे। तो पहला इस्म हमें मिलता है आबिद। आबिद कहते हैं इबादत करने वाला, एक सिफत है, ठीक, जो इबादत करने वाला उसे आबिद कहा जाता है। 85% अस्मा के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि उन पर तनवीन आती है, तो इसे हम 85% अस्मा में शामिल करके इसकी हालत रफा बनाएंगे आबिदुन। बस पहला इस्म आपको बताने की देर है, उसके बाद आप इसको पूरे चार्ट में से इंशाल्लाह ताला फहराएंगे। आबिदुन की हालत नसब क्या इस्तेमाल होती है? आबिदन। हालत जर आबिदिन। आबिदुन का मुसन्ना हमने सीख लिया, क्या बनेगा हालत रफा में? अब देखिए चार्ट बिल्कुल सामने आपने रखना है, वाहिद आबिदुन है और उसका मुसन्ना हम बनाने लगे हैं हालत रफा में, वो क्या बनेगा? आबिदानी। और आबिदन और आबिदिन का क्या बनेगा? आबी। ये अक्सर आप कंफ्यूज होंगे, कहीं दैना की आवाज होगी, कहीं दीनी की आवाज आएगी, तो वो हरकात जो है वो आप मिक्स कर देंगे। इसमें बस अपने अगर आप ये दो हाथ याद रखें, ऐनी ईना, आबी दैनी दैनी, ऊपर से आप नीचे आ रहे हैं, दैनी दीना, आबी दैनी। और हालत जर भी क्या है? आबी दैनी। नसब और जर में एक ही हालत होती है ना, आबिदुन आबिदन आबिदिन, आबिदानी आबिदैनी आबिदैनी। और जमा सालिम हमने आज सीख लिया मुजक्कर की, आबिदुन की जमा सालिम मुजक्कर क्या बनेगी? आबिदूना। और नसब और जर में आबिदीना। आबिदुन की मोनस क्या बनती है? आबिदतुन। सिफात के बारे में मैंने आपको कल बताया था कि सिफात की मोनस जो है वो किस तरीके से बनती है, आप आखिरी हर्फ को जबर देकर गोल ता का इजाफा कर देते हैं, आबिदुन से आबिदतुन। अब आबिदतुन की हालत नसब आबिदतन। वो कायदा फिर जहन में आपके रहना चाहिए, दो जबर के बाद एक अलिफ एड, लेकिन गोलता पर ख़त्म हो रहा है तो अलिफ ऐड नहीं होगा, आबिदतन। और हालत जर क्या होगी इसकी? आबिदतन। आबिदतन का मुसन्ना क्या बनेगा? आबिदा तानी। हालत रफा, ये हालत रफा चल रही है, आबिदा तानी। हालत नसर आबिदा तैनी। और हालत जर आबिदा तैनी। जब साले मोनस हमने सीख लिया, आज गोलता आ रही है, गोलता को हटाएं, अलिफ लंबी ता और दो पेश हालत रफा में आबिदा तुन। और हालत नसब और जर में आबिदा तिन आबिदातें। तो एक चार्ट हमारा मुकम्मल हो गया। अब इसमें इंशाल्लाह ताला हम बारी बारी कुछ अस्मा की, कम से कम 5-10 अस्मा अगर हम प्रैक्टिस कर लें, आप ही बोलेंगे इस्म मैं आपको दूंगा, उसके मुताबिक आप उस इस्म को पूरे चार्ट में फिर आएंगे, तो इंशाल्लाह ताला ये अस्मा आपकी ज़ुबान पर भी चढ़ जाएंगे और आपकी पहचान जो है होनी शुरू हो जाएगी कि कहाँ पर एराब हरकत से आना है और कहाँ पर एराब जो है वो आपको साउंड से सुनाई देगा। आबिदुन आबिदन आबिदिन, आबिदानी आबिदैनी आबिदैनी, आबिदूना आबिदीना आबिदीना, आबिदातुन आबिदातन आबिदातिन, आबिदातानी आबिदातैनी आबिदातैनी,
आबिदातुन आबिदातिन आबिदातिन। इन दोनों अस्मा की प्रोनंसिएशन जो है उसमें आपने वाज़े फर्क रखना है, ध्यान में रखिएगा। यह है आबिदातुन आबिदातुन आबिदातुन, यह है आबिदातुन। अगर आपने इसको आबिदातुन पढ़ लिया तो फिर ये लफ्ज बन जाएगा, वो मानी नहीं होंगे, यानी जमा का लफ्ज आपने नहीं बोला बल्कि आपने वाहिद बोल दिया। यहां से रिजल्ट फिर ताजा कर लीजिए। दो पेश किस कैटेगरी की हालत रफा की अलामत है? वाहिद मुजक्कर, वाहिद मोनस, ठीक, उसमें सिर्फ गोलता के फर्क के साथ। दो जबर हालत नसब में वाहिद मुजक्कर, वाहिद मोनस। दो जेर हालत जर में वाहिद मुजक्कर, वाहिद मोनस। आनी की साउंड मुसन्ना मुजक्कर, मुसन्ना मोनस। ऐनी की साउंड हालत नसब की है मुसन्ना मुजक्कर, मुसन्ना मोनस। ऊना की साउंड हालत रफा की साउंड है, किसकी है? हालत रफा में जमा मुजक्कर। ईना की साउंड नसब और जर में जमा मुजक्कर। और आतुन की साउंड हालत रफा में जमा मोनस। और आतिन की साउंड हालत नसब और जर में जमा मोनस की साउंड है। जी अब हम इसमें लेते हैं मोमिनुन, मोमिन। जी जी माशाल्लाह। मोमिन का अपोजिट वर्ड होता है मुनाफिक, मुस्लिम का अपोजिट वर्ड काफिर, जुबान से इकरार कर लिया मुसलमान, जुबान से इकरार नहीं किया काफिर, जुबान के साथ दिल से भी मान लिया मोमिन, जुबान से तो मान लिया लेकिन दिल से यकीन नहीं है मुनाफिक। जी मुनाफिक के लिए कौन पेश करेगा? जी माशाल्लाह। मुनाफिकुन मुनाफिकन मुनाफिकिन मुनाफिकानी मुनाफिकैनी मुनाफिकैनी मुनाफिकून मुनाफिकीना मुनाफिकीना मुनाफिकतुन मुनाफिकतन मुनाफिकतिन मुनाफिकतानी मुनाफिकतैनी मुनाफिकतैनी मुनाफिकातुन मुनाफिकातिन मुनाफिकातिन। माशाल्लाह। इसी तरह फज्र आपको पता है ये भी फाड़ने के माना में इस्तेमाल होता है, इसी से फाजिर, हाँ जी फाजिर से प्रैक्टिस करते हैं हम, कम से कम पांच अल्फाज हमने प्रैक्टिस करने हैं। और जी माशाल्लाह। फाजिरु फाजिरन फाजिरिन फाजिरानी फाजिरैनी फाजिरैनी फाजिरूना फाजिरीना फाजिरीना माशाल्लाह। फाजिरतुन फाजिरतन फाजिरतिन फाजिरतानी फाजिरतैनी फाजिरतैनी अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद है मुझे कि बात समझ में आएगी, बस सिर्फ थोड़ी सी प्रैक्टिस आपने करनी है, कन्फ्यूजन सिर्फ आपको यहाँ पर ऐनी और ईना, ठीक। अब हम जमा मुकसर के बारे में बात करते हैं। जमा मुकसर जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि बाकायदा इसका कोई कायदा नहीं है, अहले ज़ुबान से सुनने पर हमें पता चलेगा कि इस इस्म की जमा मुकसर क्या इस्तेमाल होती है। जिस तरह आपको पता चल गया कि हिज़ की जमा हम देयर इस्तेमाल करते हैं, आई की जमा हम वी इस्तेमाल करते हैं, ये सुनकर हमें याद करके पता चल गया। लेकिन अरबी ज़ुबान में एक फ़ायदा यह है कि कुछ शेप्स हैं, कुछ डाइज हैं जिन पर मुख्तलिफ अल्फाज की जमा मुकसर इस्तेमाल होगी। जमा मुकसर वो जमा है जिसके शुरू में आपको वाहिद इस्म जू का तू ना मिले बल्कि जमा बनते हुए टूट गया हो, ये होगी जमा मुकसर। जमा मुकसर का कोई कायदा नहीं है, कुछ डाइज हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह आप उन डाइज से वाकिफ़ हैं। मैं आपके सामने अल्फाज लिखता हूँ, जमा के अल्फाज लिखूँगा और आपने उनका वाहिद मुझे बताना है। मेरे पास आपके नोट्स के अलावा एक
फहरिस्त है, वो उसमें से मैं आपके सामने एग्जांपल्स देता हूँ। और आज मैं इंशाल्लाह ताला आपको शेप्स के हवाले से भी एक अहम बात बताऊँगा। अकलामुन, ये किस लफ्ज़ की जमा है? कलम की जमा। अबवाबुन, बाब की जमा, दरवाजे की जमा। अबवाबुन। अज़कारुन, जिक्र की जमा, अज़कार। अतफालुन, तिफल की जमा, बच्चे को अरबी जुबान में तिफल कहते हैं और उसकी जमा मुकसर इस्तेमाल होती है अतफाल। आमालुन, अमल की जमा। एग्जाम्पल मैं पांच पांच एग्जाम्पल्स दूंगा आपको। अब देखिए, ये आपने महसूस किया होगा कि सब एक ही वजन पर अल्फाज आ रहे हैं। अकलामुन, अबवाबुन, अज़कारुन, अतफालुन, आमालुन, और भी बेशुमार अल्फाज आप अपने जहन में ला सकते हैं, ठीक। अशखासुन, अस्हाबुन, औकातुन वगैरह वगैरह। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि इन तमाम अल्फाज में से जो कॉमन चीज़ें हैं वो आप बाहर निकालते हैं, आप नोट करें, हर लफ्ज़ में हर्फ और हरकत के साथ जो कॉमन होगा, आपको हमज़ा, आप चूँकि हम पढ़ चुके हैं कि अलिफ और हमज़ा में फ़र्क क्या है, लिहाजा आप देख रहे हैं कि एक हमज़ा जो है वो सब में कॉमन है। दूसरे हर्फ पे गौर करें, दूसरा हर्फ हमारे पास यहाँ काफ है, यहाँ बा है, यहाँ ज़ाल है, यहाँ तो है, यहाँ ऐन है, हर्फ कॉमन नहीं है लेकिन जो अलामत है वो कॉमन है। तीसरे हर्फ पर आए, यहाँ लाम है, यहाँ वाव है, यहाँ काफ है, यहाँ फा है, यहाँ मीम है, हर्फ कॉमन नहीं है लेकिन हरकत सबकी कॉमन है जो कि ज़बर है। उसके बाद हर लफ्ज़ में आपको अलिफ मिल रहा है और फिर आखिरी हर्फ जो भी है उस पर तनवीन ही आ रही है। ये है जमा मुकसर की एक डाई। अब ये डाई आपके लिए याद करना मुश्किल होगा, किसकी कोई शक्ल ही आप जहन में रख सकते हैं, लेकिन हम इसे बाकायदा नाम देंगे। तो अरबी ज़ुबान में 99% अल्फाज ऐसे हैं जिनका तीन हरूफ पर मुश्तमिल कोई ना कोई मादा होता है, उनका जो मटेरियल है आप कह लें वो तीन हरूफ पर मुश्तमिल होता है। और अरबी ज़ुबान में किसी इस्म का या फेल का वज़न बताने के लिए तीन हरूफ को, फा, ऐन और लाम, इन तीन हरूफ को स्टैंडर्ड मान लिया गया। जब भी आप किसी इस्म की डाई निकालें तो वो जो खाली जगह आपको मिलेगी, यहाँ जैसे आप साकिन देख रहे हैं, ज़बर देख रहे हैं, तनवीन देख रहे हैं, यहाँ पर फा, ऐन, लाम फिट कर दें तो आपका बन जाएगा अफआलुन। तो ये चीज आपको इंशाल्लाह ताला आगे वक्त के साथ साथ पता चलती चलेगी कि मैं आपको कहूंगा कि शख्स वर्ड है, शख्स, शख्सुन, उसकी जमा मुकसर आती है अरबी जुबान में अफआलुन की डाई पर। तो फौरी तौर पर आप बता देंगे जी अशखास। मैं कहूंगा वक्तुन, इसकी जमा मुकसर इस्तेमाल होती है अफआलुन के वजन पर, तो आप फौरी तौर पे मुझे बता देंगे औकातुन। इसी तरह मैं आपको कहूंगा मालुन, माल, इसकी जमा अफआलुन के वजन पे इस्तेमाल होती है, तो आप कह देंगे अमवालुन, ठीक। इसी तरह मैं आपसे कहूं कि नहरुन, नहर जिसे हम कहते हैं, उसकी जमा अफआलुन के वजन पे आती है, तो आप कह देंगे अनहारुन। यहां एक बात और नोट करते चलिए कि जमा मुकसर में आप देख रहे हैं कि इस्म के आखिर पर तनवीन आ रही है, तो ये जमा मुकसर मुनसरिफ का वजन है, ध्यान में रखिएगा। अफआलुन वजन जो है ये मुनसरिफ वजन है, मुनसरिफ वजन है तो इसकी हालत नसब और जरा बना सकते हैं। अकलामुन हालत रफा में होगा, अकलामन हालत नसब में और अकलामिन हालत जर में। इराब नहीं भूलना आपने, उसको हर जगह पर आपने उसकी हालतें पक्की करते रहना है। अब वाबुन की हालत नसब क्या होगी? अब वाबन हालत जर, अब वाबिन। अजकारुन की अजकारन, अजकारिन,
atfalan atfalin amalan amalin afalan afalin. तो ये हालत नसब और जर्बी होगी. हाँ जी, कुछ अल्फाज में अब लिख रहा हूं, वजन अब आपने निकालना है. जी बालून किसकी जमा है? जबल उनकी, पहाड़ की. जी मालून, जमलून ऊंट को कहते हैं अरबी जुबान में. इबादुन अब्द की जमा. बिहारुन बाहरुन की जमा. ठीक, तो ये तमाम अल्फाज हैं जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते रहते हैं. किरामुन करीमुन की जमा. ठीक, अब इसका वजन अगर मैं आपसे कहूँगी निकालें तो क्या निकलेगा इसका वजन? सबसे पहले आप देख रहे हैं कि कॉमन जो है वो जेर है, उसके बाद जबर, फिर अलिफ, फिर तनवीन. अब इसको फिल करने के लिए, ताकि कोई नज़र आए, ये चीज़ आपने अक्सर देखी होगी कि आप जब भी कोई बैग वगैरह लेने जाते हैं, जूते लेने जाते हैं, तो जूते की शेप बरकरार रखने के लिए उसमें क्या करते हैं, कुछ ना कुछ कागज़ वगैरह वो डाल देते हैं ताकि वो शेप बरकरार रहे. लिहाजा अब इसकी शेप निकालने के लिए हम इसमें फा, ऐन और लाम डालेंगे तो क्या बन जाएगा? सॉरी, ये ज़ेर है. ये वज़न आपका आ गया फ़िआलुन. तो जिबालुन जिबालन जिबालिन, इबादुन इबादन इबादिन, बिहारुन बिहारन बिहारिन, किरामुन किरामन किरामिन. किरामन कातिबिन, पढ़ा ना आपने कुरान मजीद में, तो किरामन वो हालत नसब इस्तेमाल हुई है, वो करीम की जमा है. कि इन्ना अलैकुम ला हाफिज़ीन, यकीनन तुम्हारे ऊपर अल्लाह ताला ने निगरान मुकर्रर किए हैं जो कि किरामन कातिबीन है, बाइज़्ज़त लिखने वाले हैं. जब हम कसर के, वैसे तो काफ़ी वज़न है, तकरीबन 50 के करीब औज़ान जो हैं वो गिने हैं हमारे बुज़ुर्गों ने, लेकिन हम मोटे मोटे औज़ान जो हैं वो सामने रखेंगे. दो वज़न मैंने आज आपको करवाए हैं, और ये दोनों वज़न जो हैं अफ़आलुन और फ़िआलुन के वज़न, ये मुनसरिफ़ वज़न है. लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि जब मुकसर का वज़न गैर मुनसरफ भी हो, यह भी हो सकता है कि जब मुकसर का वज़न मबनी वज़न हो. इस पर इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट डे हम अगले अपने लेक्चर में बात करेंगे. सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक.